ये बीमार है बेटा, ये बीमार है। बीमार। खांसी हो रहा है दोनों को। हाँ, नेबुलाइज कर दो, नेबुलाइज कर दो, कर दो। हाँ हाँ, बाई को कर दो। वो तो ठीक है, वो ठीक है, वो ठीक है। नहीं, ये इसको खांसी हो रहा है। हाँ। कर दो ना, नेबुलाइज कर दो इसको। कर दो, कर दो, इसको नेबुलाइज कर दो ऐसे करके। अब ये ठीक हो गया, अब इसको नेबुलाइज कर दो बेटा, इसको भी खांसी है। अच्छा, इसको लॉक कर ले। नहीं रो रहा है बेटा, उसको बोलो नहीं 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 रो, नहीं रो, नहीं रो, नहीं रो। हो गया, ठीक हो गया, ये देख लो, ठीक हो गया। ये अब खांसी नहीं कर रहा है। ठीक है, ओके, ओके बाय।